الحمد لله ذي الجلال والكبرياء والصلاة سيد الأنبياء وعلى آله الأصفياء وأصحابه الأذكياء أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرحمن الرحيم ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور صدق الله مولانا العظيم ناظرين گرامی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اللہ رب بے پناہ مہربانی ہے کہ اس نے ہمیں آخائے نامدار احمد مختار مدنی تاجدار دونوں جہاں کے سردار حضرت محمد مصطفیٰ رسول خدا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی بابرکت امت میں پیدا فرمائے۔ معزز ناظرین و ناظرات، آج جس آیت مبارکہ کی تلاوت کا میں نے شرف حاصل کیا ہے وہ سورہ آل عمران کی 109 نمبر کی آیت ہے۔ پروردگار عالم فرما رہا ہے وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ، آسمانوں اور زمین میں جو کچھ ہے وہ اللہ کا، وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورِ، اور اللہ کی طرف سارے معاملے لوٹائے جائیں گے۔ یہ اس آیت کریمہ کا لفظ با لفظ ترجمہ رہا جو میں نے آپ کے سامنے عرض کر دیا ہے۔ اس سے آگے کی آیت میں پروردگار نے کہا کہ وَمَا اللَّهُ يُرِيدُ ظُلْمًا لِلْعَالَمِينَ، اللہ تعالیٰ لوگوں پر ظلم کا ارادہ ہی نہیں کرتا، کیونکہ فعل ارادے کے تابع ہے۔ جب اللہ ارادہ ہی نہیں کرتا تو ظلم کیسے کرے گا؟ تو اللہ ظلم نہیں کرے گا اور اللہ ظالم ہو نہیں سکتا، اس کی وجہ یہاں پہ بتائی گئی۔ وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ، آسمانوں اور زمین میں جو کچھ ہے وہ اللہ کی ملکیت ہے، ظالم وہ ہے جو غیر کی ملکیت میں ناجائز تصرف کرے۔ اب یہاں پر اللہ کے سوا کوئی مالک ہی نہیں ہے، لا مالک الا ہو، اس کے سوا کوئی مالک ہی نہیں، سب اس کی مملوک، اس کی ملکیت۔ تو پھر اپنی ملکیت میں مولا تعالی جیسا بھی چاہے تصرف کرے تو وہ مالک ہے، تو مالک کا اپنی ملکیت میں تصرف کرنا یہ اس کا حق ہے، اسے ظلم نہیں کہا جا سکتا۔ تو ساری چیزیں، آسمان اور زمین، تو آسمان اور زمین کا ذکر اس لیے کیا گیا کہ انسان نظر اٹھاتا ہے تو اسے آسمان نظر آتا ہے، انسان جب نظر جھکاتا ہے تو زمین اسے نظر آتی ہے۔ یعنی اے ابن آدم، اے انسان، تیری نظر جہاں تک جائے گی، بھلے اوپر کی طرف جائے یا نیچے کی طرف جائے، ہر طرف اللہ تعالیٰ ہی کی مخلوق ہے، اللہ تعالیٰ ہی کی ملکیت ہے۔ وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورِ، اور سارے کام، سارے معاملات اللہ ہی کی طرف لوٹائے جائیں گے، کیونکہ وہی مالک حقیقی ہے اور ہر بات کا وہی فیصلہ کرنے والا ہے، اور کائنات اسی کی تخلیق سے ایجاد ہوئی، اسی نے کائنات کو پیدا کیا، اور کائنات میں وہی ہوگا جو رب چاہتا ہے۔ آیت ختم ہوئی۔ کنتم خیر امہ، پروردگار کہتا ہے کہ اے مومنو تم بہترین امت ہو، اخرجت للناس، ایسی امت جسے لوگوں کے فائدے کے لیے نکالا گیا، تأمرون بالمعروف، تم نیکی کا حکم دیتے ہو، وتنہون عن المنکر، اور برائی سے روکتے ہو، وتؤمنون باللہ، اللہ پر ایمان رکھتے ہو، ولو آمن اہل الکتاب، اگر اہل کتاب ایمان لے آتے، لکان خیر لہم، تو ان کا ایمان لے آنا ان کے لیے بہتر ہوتا،
मिनहुमुल मोमिनून उनमें मोमिन तो हैं, वाकसरुहुमुल फासिकून उनमें के बहुत से लोग फासिक हैं, नाफरमान हैं यानि बेईमान हैं। तो इस आयत में अल्लाह तबारक व तआला ने उम्मते मुस्तफ़ा की तारीफ़ फरमाई। परवरदिगार ने कहा कि कुन तुम हो तुम लोग, खिताब नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम की उम्मत को है, और इस खिताब के अव्वलीन मुस्तहिक सहाबाए किराम हैं। क्योंकि जब ये आयत करीमा नाजिल हुई तो दुनिया में जो मुसलमान थे वो सहाबाए किराम थे, तो अव्वलीन खिताब उनसे हुआ, फिर क़यामत तक जब तक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत इस दुनिया में, हर दौर में उम्मत मुस्तफ़ा से ये खिताब है, कुन तुम खैरा उम्मा तुम बेहतरीन उम्मत। तो इसकी वजह तुम ये काम करोगे तो उम्मत की ज़िम्मेदारियां, उम्मत के खसाइल और उम्मत जो काम अंजाम देगी। यहाँ गौरतलब बात यह है कि उम्मत को इतना बड़ा शरफ़ निस्बत मुस्तफ़ा की वजह से हासिल हुआ है। हमारे नबी अली वसल्लम खैरुर रसूल हैं, तमाम रसूलों में अफजल हैं, तो आपकी निस्बत उम्मतों से अफजल है, बेहतर है। तो कुंतुम ये माजी का सेगा होने के बावजूद इसके अंदर के मतलब दाखिल है, यानि तुम बेहतरीन उम्मत थे, जब तुम मौजूद हो गए तो तुम बेहतरीन उम्मत हो, और महशर के मैदान में जब तुम दीगर उम्मतों के साथ आओगे तो वहाँ भी तुम बेहतरीन उम्मत ही रहोगे। तो खैरा उम्मतिन बेहतरीन उम्मत, अब ये जो उम्मत है इसकी ज़िम्मेदारियाँ क्या हैं? उखरिजत लिन्नास, ये वो उम्मत है यानि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत, इस उम्मत को निकाला गया, पैदा किया गया, दुनिया में रखा गया, लिन्नास लोगों के लिए, यानि उम्मत खुद लोग हैं, इंसानों पर मुश्तमिल ये उम्मत है, मुसलमानों पर मुश्तमिल ये उम्मत है, और सारे मुसलमान इंसान हैं। तो मुसलमान ऐसे इंसान हैं कि मुसलमानों की वजह से दीगर इंसानों का फ़ायदा है, तो हम दूसरों को नुकसान पहुंचाने के लिए नहीं हैं, बल्कि हम सबको फ़ायदा देने के लिए। हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वाली वसल्लम ने फरमाया, खैरुन नास मन यनफ़ुन नास, लोगों में बेहतरीन इंसान वो है जो लोगों को नफ़ा देता है, लोगों को फ़ायदा देता है। तो हर किसी को हम फ़ायदा पहुंचाएं, ये हमारा मकसद रहे, और ये मकसद बहुत ही आला मकसद है। तो उखरिजत लिन्नास में जो लाम है वो लाम तालील है, यानि लोगों की खातिर तुमको पैदा किया गया, यानि तुम किसी को अजियत ना दो बल्कि तुम फ़ायदा पहुंचाओ। दुनियावी फ़ायदे तो हैं एक तरफ, सबसे बड़ा फ़ायदा मोमिनों से दीगर लोगों को ये है कि वो लोगों तक हिदायत पहुंचाते हैं, इस्लाम का पैगाम पहुंचाते हैं, लोगों को सच्चे खुदा से मिलाते हैं, लोगों को रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में शामिल कर लेते हैं। तो एक मुसलमान की कैफियत यह रोशन चराग की तरह है, चराग जलता है, बत्ती जलती है तो फिर उसकी लौ जब बुझी हुई लौ से लगती है तो उसको भी सुलगा देती है। तो इसी तरह मुसलमान अपने किरदार के ज़रिए, अपने अखलाक के ज़रिए, अपनी सच्चाई के ज़रिए दीगर मुसलमानों के साथ मुआमला करता है तो दीगर मुसलमान
खुद ब खुद इससे मुतासिर हो जाते हैं और इसके दीन को कबूल करने के लिए आगे बढ़ जाते। तो अब अल्लाह तबारक व तआला ने ये बता दिया कि ऐ मोमिनों, तुम्हें लोगों के फ़ायदे के लिए दुनिया में रखा गया है, अब तुम्हारा काम क्या है? तअमुरून बिलमारूफ, तुम नेकी का हुक्म दो। ये मारूफ जिसका तर्जमा हम नेकी से करते हैं, तो ये नेकी क्या है? जो चीज़ हमारे परवरदिगार को पसंद है वो नेकी है। सच्चाई हमारे रब को पसंद है वो नेकी है। अमानतदारी हमारे रब को पसंद है वो नेकी है। जब नेकी की बात आती है तो बहुत से लोगों के ज़हनों में सिर्फ इबादत का ख़्याल आता है। नमाज नेकी है, रोज़ा नेकी है, तवाफ़ नेकी है, तिलावत नेकी है, वाकई ये सारी चीज़ें नेकी हैं, मगर नेकियां इन चंद आमाल का नाम नहीं है। नेकियां इन चंद अमलों पर मुनहसिर नहीं है। नमाज अगर नेकी है तो सच्चाई भी नेकी है। रोज़ा अगर नेकी है तो लोगों के साथ हुस्न सलूक, ये भी नेकी है। हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अमानतदारी के बारे में फरमाया कि ला ईमान लिमल्ला अमानत अला, जिसके पास अमानतदारी नहीं है उसके पास ईमान ही नहीं है। हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम ने यह भी फरमाया कि ला दीन लिमल्ला अहदला, जो अपने वादे को नहीं निभाता उसके पास दीन ही नहीं है। यानी अगर तुम्हारे पास दीन है तो इसका मतलब यह है कि तुम वादे के पक्के रहो। अगर तुम्हारे पास ईमान है तो इसका मतलब यह है कि तुम्हारे पास अमानतदारी रहे, क्योंकि अगर तुम खयानत कर रहे हो, धोखा दे रहे हो, तो इसका मतलब यह है कि तुम रब से नहीं डर रहे हो। अगर रब से डरते तो कभी खयानत नहीं करते, क्योंकि रब पर ईमान लाने वाला ये जानता है कि मेरा परवरदिगार मुझे बराबर देख रहा है, मेरा परवरदिगार मेरी हरकतों से बाखबर है। तो रब जिस चीज़ से नाराज़ है और रब उस चीज़ को जान रहा है, देख रहा है, इसके बावजूद बंदा वो काम कैसे कर सकता है? इसीलिए रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ला ईमान लिमल्ला अमानत अला, जिसके पास अमानतदारी नहीं है उसके पास ईमान ही नहीं। इसका हरकत जो भी काम गार को पसंद है उसको हम नेकी कहेंगे। तो नेकी ये काम पहले खुद से करें। उसीकुम, तुम्हें तक्वा की वसीयत कर रहा हूँ, मगर उससे पहले वैया या खुद को मैं तक्वा की वसीयत कर रहा हूँ। तो इसी तरह दूसरों को नेकी का हुक्म दें, फिर अपने घर वालों को दें। इस तरीक़े से नेकी आम होती जाएगी। वतन हौन अनिल मुनकर, आए मोमिनो, तुम्हारी दूसरी जिंदगी खुद को भी रोकोगे, दूसरों को भी रोकोगे। तो मुनकर जो काम हमारे रब को नापसंद है उसी को हम बुराई कहते हैं। झूठ बोलना हमारे रब को नापसंद है, झूठ बुराई है। गीबत करना हमारे रब को नापसंद है, गीबत बुराई है। धोखा देना हमारे रब को नापसंद है, धोखा देना बुराई है। जुल्म करना, सताना, ये हमारे रब को नापसंद है, ये बुराई है। हसद करना हमारे रब को नापसंद है, ये बुराई है। इस तरह बुराइयों की एक लंबी फहरिस्त तैयार हो जाएगी। तो हर बुराई से मुसलमान खुद को भी मना करता है, औरों को भी मना करता है। आए मोमिनों, तुम अल्लाह पर ईमान रखते हो, मतलब ये है कि ये सारे काम तुम एक रस्म के तौर पर नहीं करोगे, फॉर्मेलिटी के तौर पर नहीं, ईमान के नतीजे में करोगे। यानी तुम जो भी करोगे रब को राज़ी करने के लिए करोगे। अगर इस तरीक़े से तुम काम करोगे तो तुम्हारे काम में इखलास रहेगा।
और इखलास यही अमल की रूह है। जो अमल इखलास के बग़ैर किया जाता है वो अमल मुर्दा अमल है। तो यहाँ तक उम्मत मुस्तफ़ा की बात की गई, फिर अगली उम्मतें अहले किताब, मूसा अलैहिस्सलाम की उम्मत, ईसा अलैहिस्सलाम की उम्मत, तो इन लोगों की ज़िम्मेदारी है कि ये पैगंबर आखिरुज़्ज़मान मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाएं। और अहले किताब से यह अहद लिया जा चुका था कि जब आखिरी पैगंबर मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में जलवगर हो जाएं, तो उन पर ईमान लाना तुम्हारी ज़िम्मेदारी है। मगर उन लोगों ने जानबूझकर मोहम्मद मुस्तफ़ा, बंदा कितना भी बुरा काम करे, बंदा कितना भी बिगड़ जाए, परवरदिगार आलम बंदे पे मेहरबान है। परवरदिगार आलम की मेहरबानी देखिए, परवरदिगार फरमाता है वलौ आमन अहलुल किताब लकान खैरल लहुम, काश ये अहले किताब ईमान ले आ जाते तो उनके लिए कितना बेहतर होता। ये ईमान ना लाकर अपनी आखिबत को इन्होंने बिगाड़ लिया। आखिबत तो बिगड़ी ही, मगर इनकी दुनिया भी नहीं बनी, दुनिया भी उजड़ गई। अगर ये यहूद ईमान ले आते, जैसा कि एक यहूदी हज़रत अब्दुल्ला बिन सलाम रज़ी अल्लाह ताला ये ईमान ले आए, तो दुनिया में भी उनकी क्या इज़्ज़त है। आज वो हर मुसलमान के दिल में मकाम रखते हैं। हर मुसलमान हज़रत अब्दुल्ला बिन सलाम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को बड़े अदब एहतराम से सलाम अर्ज़ करता है, हज़रत अब्दुल्ला बिन सलाम की ताज़ीम व तकरीम करता है, बड़े अदब के साथ उनका नाम लेता है, उनका तज़किरा करता है। और जो अब्दुल्ला बिन सलाम के ख़िलाफ़ कुछ बोल दे, मुसलमान उसकी बात को बर्दाश्त नहीं कर सकता। तो हज़रत अब्दुल्ला बिन सलाम यहूदी आलिम थे, उनके अंदर तासुब नहीं था, दुनिया परस्ती नहीं थी। जब अब्दुल्ला बिन सलाम ने नबी करीम और फरमाया कि मैंने जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा तो मुझे अच्छी तरह पता चल गया कि मा हुआ बिवजह कज़्ज़ाब, ये किसी झूठे का चेहरा नहीं है, इस चेहरे के अंदर तो सदाकत छलक रही है। तो ऐसा सादिक, ऐसा अमीन, ऐसा सच्चा इंसान, इसकी बात मान लेने में हमारी सलामती। और अब्दुल्ला बिन सलाम रज़ी अल्लाह ताला उन्होंने हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखकर पहचान लिया कि ये वही मुस्तफ़ा हैं जिनको तौरेत ने बताया है। तौरेत की आयतों के अंदर, तौरेत के जुमलों के अंदर जिस मुस्तफ़ा की निशानदेही की गई है, वही मुस्तफ़ा हैं जो मेरे सामने जल वगैरह। मगर अक्सर अहले किताब ईमान नहीं लाए, तो परवरदिगार कहता है कि अगर वो ईमान ले आते तो उसमें उनका ही फ़ायदा था। ईमान न लाने की वजह से उनकी दुनिया भी बर्बाद हुई, दुनिया में जलील हुए, तबाह हुए, बर्बाद हुए। सुकून है न हशर में उन्हें सुकून है, उनके कुफ्र की वजह से वो जहन्नमी बनेंगे। मिनहुमुल मोमिनून, अहले किताब में मोमिन भी हैं, ऐसा नहीं कि सारे अहले किताब काफिर बन गए। देखिए, इस्लाम सच्चे इंसान को सच्चा मानता है, अच्छे इंसान को अच्छा मानता है, भले वो इंसान किसी भी तबके का रहे, किसी भी फ़िरक़े का रहे। तो अहले किताब की मजम्मत की जा रही है तो इसका ये मतलब नहीं कि जो भी अहले किताब का फ़र्द है वो बुरा ही इंसान है, ऐसा नहीं है। जो ईमान ले आया, जिसने सच्चाई को कबूल कर लिया, जो दामने मुस्तफ़ा से वाबस्ता हो गया, यकीनन वो मोमिन है, वो काबिले तारीफ। लिहाजा परवरदिगार ने कहा कि मिनहुमुल मोमिनून, उनमें मोमिन बंदे भी हैं, व अक्सरहुमुल फासिकून, उनमें के अक्सर लोग फासिक हैं। फासिक गुनहगार को कहा जाता है, मगर यहाँ पर मोमिन के मुकाबले में फासिक का लफ्ज़ आया है,
तो यहाँ फासिक का मतलब है काफिर, क्योंकि फिस्क गुनाह नाफरमानी सबसे बड़ा गुनाह तो ये है कि बंदा कुफ्र कर बैठे। लिहाजा कुफ्र बड़े दर्जे का फिस्क है और काफिर बड़े दर्जे का फासिक है। लिहाजा हर फासिक तो काफिर नहीं है, मगर हर काफिर फासिक ज़रूर है, क्योंकि मोमिन को भी फासिक कहा जाता है। अगर कोई मोमिन नमाज छोड़ दे तो उसे फासिक कहा जाएगा, अगर कोई मोमिन शराबी हो तो उसे फासिक कहा जाएगा, मगर उसे काफिर नहीं कहा जाएगा। मगर जो भी काफिर है उसे फासिक ज़रूर कहा जाएगा, क्योंकि कुफ्र से बढ़कर फिस्क, कुफ्र से बढ़कर गुनाह और कुफ्र से बढ़कर नाफरमानी नहीं। आयत ख़त्म हुई। लन यज़ुर्रुकुम इल्ला अज़ा, ऐ मोमिनो अहले किताब तुम्हें हरगिज़ हरगिज़ नुकसान नहीं दे सकते, इल्ला अज़न मगर दुख पहुँचाएँगे। यानी वो चर्ब ज़बान हैं, अपनी बातों के ज़रिए तुम्हारे दिलों को दुख पहुँचाएँगे, अज़ियत पहुँचाएँगे, मगर तुम्हारा कुछ बिगाड़ नहीं सकते। पहली बात तो यह है कि तुम पर तुम्हारे रब का फजल व करम है, कौन तुम्हारा बिगाड़ सकेगा। और दूसरी वजह यह है कि लोग बड़े बुजदिल हैं, तुम्हारे मुकाबले की हिम्मत नहीं करेंगे। वहीं जो कातिलुकुम, आए मोमिनों अगर ये अहले किताब तुम्हारे साथ जंग करने के लिए भी बढ़ जाएं, मगर जब जंग होगी तो जंग का अंजाम क्या होगा, जंग की सूरत क्या होगी, युवल्लुकुम अदबार, तुम्हें पीठ दिखाकर चले जाएंगे। यानी जंग के लिए कुछ हिम्मत करके आगे भी बढ़ेंगे तो उनकी हिम्मत ज़्यादा वक्त उनके साथ नहीं रहेगी, खौफ ज़दा होकर भागेंगे, वो तुम्हें सीना दिखाने के काबिल नहीं रहेंगे। तुम्हें चेहरा दिखाना या तुम्हारी आँखों में हाँ आँख मिलाना, इतनी उनके अंदर हिम्मत नहीं है, इतना उनका जिगर नहीं है। जब मुकाबला होगा तो बहुत जल्द ये लोग वापस भागेंगे, ऐसा दौड़ेंगे कि तुम्हें पीठ दिखाकर भाग निकलेंगे। तुम मला युनसरून, फिर उनकी मदद नहीं की जाएगी, क्योंकि मददगार हकीकी अल्लाह तबारक व ताला है। अगर अल्लाह मदद नहीं करेगा तो उनकी मदद कैसे होगी। मगर मुसलमान उसके अंदर ईमान की क़ुव्वत लाजिमी है। अगर मुसलमान के अंदर ईमानी क़ुव्वत हो, रब की नुसरत पे उसे एतमाद हो, तो दुनिया की कोई कौम उसका कुछ बिगाड़ नहीं सकती। तो ये यहूदी, ऐ मोमिनो तुम्हारा कुछ बिगाड़ नहीं सकते, बातों के ज़रिए तुम्हें अज़ियत देंगे, तुम पर इल्ज़ामात लगाएंगे, झूठी झूठी बातों को फैलाएंगे। ये हर दौर के काफिरों का रवैया है कि जब इस्लाम के ख़िलाफ़ कोई बात नहीं कह सकते, क्योंकि इस्लाम एक साफ मज़हब है, उसके अंदर ये क्या ख़राबी बता सकेंगे, तो मुसलमानों पर झूठे इल्ज़ामात लगा देते हैं। तो इस तरीक़े से मुसलमानों को बदनाम करने की साजिश करते हैं, बस इतना ही कर सकेंगे, इससे बढ़कर क्या कर सकते हैं। ज़ुरिबत अलैहिमुज़्ज़िल्ला, इन यहूदियों पर ज़िल्लत मार दी गई, अइनमा सुखिफू, वो जहाँ भी पाए जाएं, यानी जिधर भी जाएंगे ज़िल्लत उनके साथ रहेगी। ये ज़िल्लत क्या है, बेइज्जती। ज़िल्लत की एक वजाहत यूँ की गई है कि सलबुल गैर हक़्क़हु, यानि किसी इंसान का हक़ दूसरा छीन ले और उसके अंदर अपना हक़ लेने की ताकत ना रहे, तो उसके बारे में कहा जाता है कि वो जलील हो गया। तो यहाँ पर ज़िल्लत से मुराद उनकी बेइज्जती है।
परवरदिगार आलम ने उन्हें इज़्ज़त से नवाजा, अहले किताब बनाया और उनसे ये अहद लिया कि जब मेरे आखिरी पैगंबर दुनिया में तशरीफ़ लाएं तो ईमान लाओ, लोगों को बताओ कि ये सच्चे पैगंबर हैं। अगर वो लोग अल्लाह के अहद पर कायम रहते और अपनी ज़िम्मेदारी को अंजाम देते तो वाकई इज़्ज़त उनका मुकद्दर हो जाती, वो इज़्ज़त की ज़िंदगी गुजारते, इज़्ज़त की मौत उन्हें नसीब होती, ख़बर में भी उन्हें इज़्ज़तें मिलती, हशर में भी उन्हें इज़्ज़तें मिलती, यहाँ तक कि भरपूर इज़्ज़त के साथ वो जन्नत के अंदर पहुँचा दिए जाते। मगर उन्होंने ऐसा नहीं किया, बस हठधर्मी, तासुब, दुनिया तलबी, इन बातों की वजह से वो आखिरत की नेमत से महरूम रह गए, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निस्बत से महरूम रह गए। अब उनकी तकदीर में ज़िल्लत के सिवा कुछ नहीं। ग़ुरिबत अलैहिम ज़िल्लत अयनमा सुक़िफ़ू, वो जहाँ भी रहें जलील ही रहेंगे। इल्ला बिहब्लिम मिनल्लाह व हब्लिम मिनन्नास, मगर ये कि वो अल्लाह की रस्सी को पकड़ें या लोगों की तरफ से उन्हें सहारा मिल जाए। तो अल्लाह की तरफ से सहारा मिले, हब्ल का माना है रस्सी, तो अल्लाह की रस्सी की वजह से वो ज़िल्लत से बच सकते हैं। तो अल्लाह की रस्सी क्या है? मज़हब इस्लाम, यानि वो जलील जलील ही रहेंगे। हाँ, अगर वो अल्लाह की रस्सी यानि क़ुरान को पकड़ लें, इस्लाम को पकड़ लें, क़ुरान और इस्लाम को पकड़ेंगे तो लाजिमी तौर पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान ले आएंगे। मतलब ये हुआ कि वो जलील व ख़ार ही रहेंगे यहाँ तक के मोमिन बन जाएं। अगर मोमिन बन जाएंगे तो वो ज़िल्लत से बच जाएंगे। वह हबलिम मिनन्नास, या लोगों का उन्हें सहारा मिल जाए, लोगों की रस्सी उन्हें मिल जाए, का मतलब ये कौम तन्हा मुकाबला नहीं कर सकती। यहूदियों की कौम तन्हा मुकाबला नहीं कर सकती, ये कौम दूसरों से मिलकर दूसरों से मुसलमानों को लड़वाती है, ये पीछे रहकर दूसरों को उभारते हैं, दूसरों को उभार कर ये लोग मुसलमानों का मुकाबला कर सकते हैं, ख़ुद अकेले आकर मुकाबला नहीं कर सकते। तो आज भी दुनिया में इसराइल है तो इसराइल की अपनी कोई क़ुव्वत नहीं है, वो दीगर कौमों की क़ुव्वत के बल बोते पर मुसलमानों के ख़िलाफ़ कार्रवाई करता है। अब देखिए हबल मिनन्नास का दूसरा मतलब ये हुआ कि लोगों से मुराद मुसलमान है, यानि वो मुसलमानों को जिज़िया देकर मुसलमानों की बस्ती में ज़िंदगी गुजारें। अहले किताब अगर मुसलमानों की ममलकत में या मुसलमानों की बस्ती में ज़िंदगी गुजारते हैं तो जिज़िया देना उनके लिए लाजिमी है। हत्ता युअतुल जिज़्यत अन यदी वहुम सागिरून, यानी इस बात को मान लें कि हम तुम्हारे मातहत हैं, तुम्हारी हुकूमत में हैं, फिर मुसलमानों की ज़िम्मेदारी है कि अहले किताब का हर तरीक़े से ख़्याल रखें। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का दौर रहे या दीगर हुक्मरानों का दौर रहे, तो जिस दौर में भी ये यहूद व नसारा मुसलमानों को जिज़िया दिया करते थे, मुसलमान हाकिमों ने उनकी हिफाजत की और हर तरह से उनकी निगरानी की। यानि इज़्ज़त की ज़िंदगी गुजारना है या तो कलिमा पढ़कर मुसलमान बन जाना है, तो हर मुसलमान की तरह वो भी इज़्ज़त की ज़िंदगी गुजारेंगे। अगर ऐसा नहीं है, मुसलमानों के साथ रहना है, तो जिज़िया उन्हें देना पड़ेगा, जिज़िया देकर फिर वो मुसलमानों की हिफाजत में रहेंगे, बल्कि मुसलमानों की ऐसी हिफाजत में रहेंगे, मुसलमान हाकिम उनकी ऐसी हिफाजत करेगा कि
कि कोई जालिम उन पर जुल्म नहीं कर सकता, कोई उनकी जायदाद पे कब्ज़ा नहीं कर सकता और कोई उन्हें हल्की सी तकलीफ़ भी नहीं दे सकता। वबाऊ बिगज़ब मिन अल्लाह, ये लोग अल्लाह का गज़ब लेकर लौटे, यानी ये जब तक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इनकार न किए उस वक्त तक इनकी हैसियत अहले किताब की रही। ये तौरात के मानने वाले माने जाते थे, मगर जो ही नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इन्होंने इनकार किया तो समझ लो कि अल्लाह के गज़ब में गिरफ़्तार हो गए। गज़ब जब्बार और कहर कहार में गिरफ़्तार हो गए। वज़ुरिबत अलैहिमुल मस्कना, मिस्कीनी उन पर मार दी गई, यानी हमेशा मिस्कीन ही रहेंगे। तो अल मस्कना की तारीफ़ यूँ की गई है कि इस्तिस्गारुल इंसान नफ्सहु, यानी आदमी एहसास कमतरी का शिकार हो जाए और हमेशा ये सोचता रहे कि मुझे ये नेमत नहीं मिली, ये दौलत नहीं मिली, ये भलाई नहीं मिली। तो ये जो एहसास है कि मुझे कुछ भी नहीं मिला, कुछ भी नहीं मिला, ऐसे एहसास वाला इंसान करोड़पति भी बन जाए, अरबपति खरबपति भी बन जाए तो लोग समझेंगे कि इसे सब कुछ हासिल है, मगर उसकी अंदरूनी हालत ये होगी कि वो अपने आप को मोहताज, अपने आप को खाली ही महसूस करे। तो यहूदियों पर ऐसा ख़्याल मुसल्लत कर दिया गया है, लिहाजा वो दुनिया में कुछ भी हासिल कर लें मगर उनके दिलों को सुकून नहीं रहेगा, उनके दिलों को चैन नहीं रहेगा, हमेशा बेचैनी की ज़िंदगी गुजारेंगे, बेखरारी की ज़िंदगी गुजारेंगे। मतलब यह है कि ना उन्हें बाहर राहत रहेगी ना अंदर राहत रहेगी। बाहर की राहत यह है कि उनकी इज्जत होती रहे और अंदर की राहत यह है कि उन्हें सुकून मिलता रहे। दोनों चीज़ों से महरूम हैं इसलिए कि इन्होंने बड़ी गद्दारी की। परवरदिगार आलम के अहद को इन्होंने तोड़ दिया, अल्लाह तबारक व ताला के महबूब को, जिस महबूब को अल्लाह ने तमाम पैगंबरों का सरदार बनाया और उस पैगंबर के बारे में इन लोगों को पहले ही अल्लाह ने बाखबर कर दिया, तो इससे बड़ा जुर्म और क्या हो सकता है। लिहाजा उस जुर्म की सज़ा आखिरत में तो है ही, दुनिया में ये सज़ा यह है कि हर जगह जलील रहेंगे, रुस्वा रहेंगे, इनके दिलों को कभी सुकून नहीं मिलेगा। ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ كَانُوا يَكْفُرُونَ بِآيَاتِ اللَّهِ, उनकी ये बुरी हालत जो होगी उसकी वजह यह है कि ये लोग अल्लाह की आयतों का इनकार करते रहे, हर दौर में इनकार करते रहे, यहाँ तक कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दौर आया तो वहाँ भी उन्होंने यही रवैया इख्तियार किया। وَيَقْتُلُونَ الْأَنْبِيَاءَ بِغَيْرِ حَقٍّ, और पैगम्बरों को इन्होंने नाहक कत्ल किया। पैगंबर का कत्ल वाकई नाहक कत्ल है, ये बग़ैर हक़ की जो शर्त लगाई गई ये शर्त ऐसी नहीं है कि नबी का कत्ल हक़ के साथ भी हो सकता है, ऐसा नहीं। इन्होंने नाहक कत्ल किया, हक़ के साथ कत्ल करते तो कोई बात थी, ऐसा नहीं है, क्योंकि नबी का कत्ल कत्ल नाहक ही है। तो ये जो शर्त है ये लाजिमी शर्त है, ये शर्त लाजिमी शर्त है। मसलन हम ये कहें कि हमने फलां के चेहरे को देखा, उसकी आँख और नाक के साथ देखा, तो इसका ये मतलब नहीं कि किसी का चेहरा आँख और नाक के बग़ैर भी होता है। तो पैगंबरों को उन्होंने कत्ल किया, बहरहाल कत्ल नाहक है, क्योंकि पैगंबर अल्लाह तबारक व ताला की तरफ बुलाने वाला होता है। पैगंबर वो होता है जिसे अल्लाह ताला नबुव्वत के शर्फ से सरफराज करता है। पैगंबर वो होता है जिसे परवरदिगार आलम हर गुनाह से महफूज मासूम रखता है।
पैगंबर मासूम होता है, पैगंबर से गुना सादिर नहीं होता। अब पैगंबर को इन्होंने कत्ल किया तो जाहिर बात है कि पैगंबर से तो कोई जुर्म हो ही नहीं सकता, तो पैगंबर को कत्ल करने वाला वही मुजरिम रहेगा। हाँ, दूसरे के कत्ल की बात है तो हम ये सोचे या किसी गलती की वजह से कत्ल किया, ये दूसरे के बारे में तसव्वुर किया जा सकता है, मगर पैगंबर के बारे में ऐसा तसव्वुर नहीं हो सकता, क्योंकि पैगंबर हर गुनाह से पाक होता है और हमारा हुआ करते हैं, उनसे कोई गुनाह सरजद नहीं होता। क्योंकि लोगों को कैसे सुधार सकेगा और लोग नबी पर कैसा भरोसा करेंगे? हो सकता है कि तुम्हारा ये काम गलत हो सकता है कि तुम्हारी ये बात गलत हो, तो लोगों का एतमाद हो नहीं सकता। और अल्लाह ताला जिसे पैगंबर बनाता है, मौला उसे उस काबिल भी बनाता है, मौला ताला उसे गुनाहों की आलूदगी से महफूज रखता है। तो चलिए, दो जुर्म अहले किताब के बताए गए। पहला जुर्म यह है कि अल्लाह की आयतों का इनकार कर देते, यानि बग़ैर किसी झिझक के अल्लाह की बात का इनकार कर देते कि अल्लाह की बात है, हम नहीं मानेंगे। देखिए, इन यहूदियों से कहा गया कि तुम मुल्क शाम में जाओ तो सजदा करते हुए जाओ, हित्ततुन कहते हुए जाओ, मगर जाने के बजाय अपनी सुरीन पर बैठकर अंदर घुसने लगे, और हित्ततुन के बजाय हिंततुन कहने लगे। इनकी ये शरारत हर दौर में रही है, अल्लाह की आयतों का इनकार, और पैगंबरों को इन्होंने कत्ल ही कर डाला। जब पैगंबरों को इन्होंने कत्ल कर डाला तो इससे बड़ा जुर्म किसी के तसव्वुर में आ सकता है? ज़ालिका बिमा असौ, वो जो उनकी बुरी हालत है उसकी वजह यह है कि उन्होंने नाफरमानी की। वकानू यातदून, वो हमेशा हद से गुज़र जाते थे, यानि दायरे में नहीं रहते, न शरीयत के दायरे में रहते, न इताअत के दायरे में रहते, बल्कि दायरे को पार करके, हदों को पार करके निकल जाते और हमेशा नाफरमानी किया करते थे। इस वजह से उन की हालत है कि इस दुनिया में उन्हें ज़िल्लत है, मोहताजी है, रुसवाई है, दिल की बेखरारी बेचैनी है, हमेशा वो डर डर कर ज़िंदगी गुजारेंगे, और आखिरत में तो उनके लिए दर्दनाक अजाब। तो अब अहले किताब में जो तबका बुराई पर क़ायम रहा उस तबके का ज़िक्र किया गया, और वो उनकी मेजॉरिटी है। अहले किताब की अक्सरियत बुराई पर क़ायम है, मगर उसी वक्त अहले किताब में चंद अफराद ऐसे भी हैं जिनके पास कबूल हक़ का जज्बा है, चंद अशख़ास ऐसे भी हैं जिन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखते ही हुजूर पर ईमान ले आए, चंद अशख़ास ऐसे भी हैं जो आखिरत की फ़िक्र करते हैं, जो अपने रब से डर कर ज़िंदगी गुजारते हैं। चुनांचे अल्लाह ताला फरमाता है, लैसू सवा, अहले किताब सब के सब यकसा नहीं हैं। यानि अहले किताब में बुरे लोग हैं ये बात बताई गई, तो इसका ये मतलब नहीं कि सारे अहले किताब बुरे हैं। लैसु सवा, सब के सब यकसा नहीं हैं। मिन अहलिल किताब, अहले किताब ही में उम्मतुन, एक ऐसी जमात है, क़ाइमतुन, जो क़ायम है, यानि जो सीधी है, जिसके अंदर टेढ़ापन नहीं है। एक ऐसी जमात भी है जो हक़ पर क़ायम है, सच्चाई पर क़ायम है, जो अल्लाह के अहद को पूरा करते हैं, तौरेत की बातों पर मुकम्मल तौर पे अमल करते हैं। यतलूना आयातिल्लाह, ये लोग अल्लाह की आयतों की तिलावत करते रहते हैं, यानि असली तौरेत को पढ़ते हैं, और फिर जब क़ुरान इन्हें मिल गया, जब दामन मुस्तफ़ा इन्हें मिल गया, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान ले आए, तो क़ुरान इनके हाथ आया
तो क़ुरान की तिलावत करते हैं। ये क़ुरान क्या है? आयातुल्लाह है, अल्लाह की आयतें। क़ुरान के अंदर भी अल्लाह की आयतें। तो यहाँ तिलावत से मुराद तौरात की तिलावत या क़ुरान की तिलावत? सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुनसलिक होने से पहले हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखकर हुजूर पर ईमान लाने के पहले, ईमान लाने के बाद, पहले भी ये मोमिन ही थे, बस इन्हें इंतज़ार था इस बात का कि कब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में आएंगे और कब हम हुजूर को देखेंगे, हुजूर पर ईमान लाएंगे, हुजूर की ग़ुलामी को इख्तियार करेंगे। इस इंतज़ार में थे। जब इंतज़ार के लम्हे ख़त्म हुए, अल्लाह के इस आखिरी नबी का जलवा उन्हें नज़र आया तो फौरन ही ईमान ले आए। और इन लोगों का मशगला क्या है? खाइमतुन, ये लोग हक पर कायम हैं। यतलून आयातिल्लाह, अल्लाह की आयतों को पढ़ते रहते हैं, अल्लाह की आयतों पे गौर व फिक्र करते हैं। आना अल्लैल, रात के मौक़ों पर, रात में जब दुनिया के लोग सो जाते हैं तो अल्लाह के नेक बंदे अल्लाह की किताब पढ़ते हैं, अल्लाह की आयतों की तिलावत करते हैं। वहुम यसजुदून, और वो तिलावत करते करते सजदे में चले जाते हैं, अपनी जबीनों को, अपने माथों को सजदे में रख देते हैं, गिड़गिड़ा कर रब से फरियाद करते रहते हैं। ये उनका रवैया है। यूमिनून बिल्लाही वल यौमिल आखिर, अल्लाह पर ईमान रखते हैं, आखिरत के दिन पे ईमान रखते हैं। वयामुरून बिल मारूफ, नेकी का हुक्म देते हैं। वयनहून अनिल मुनकर, बुराई से रोकते हैं लोगों को। वयुसारिऊना फिल खैरात, अच्छे कामों में आगे बढ़ते, तेज़ी से आगे बढ़ते। ये उनके औसाफ, यानी अहले किताब में ये पाकीज़ा जमात ऐसी भी है जिसके अंदर ऐसे औसाफ हैं, ऐसी नेक और उम्दा खसलतें हैं। वह उलाइका मिनस सालिहीन, वही लोग नेक लोग सालिहीन हैं, वो लोग अल्लाह के मकबूल बंदे, अल्लाह के प्यारे बंदे। तो इस्लाम हमेशा ऐसी बात करता है जिसमें किसी की हक़ तलफ़ी नहीं होती। तो अहले किताब की बुराई बताई गई तो हम उन लोगों को नज़रअंदाज नहीं कर सकते जो अहले किताब होने के बावजूद हक़ परस्त हैं, सच्चाई पर कायम हैं, अल्लाह से डर कर ज़िंदगी गुजारने वाले हैं, अमानतदार हैं, इबादत गुजार हैं, तन्हाई में भी खुदा से डरते हैं। तो उन लोगों को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। उनका सही मकाम उन्हें देना चाहिए, उनकी तारीफ़ ज़रूर की जाए। क्योंकि अहले किताब बुरे हैं, अहले किताब बुरे हैं, इस तरह कहेंगे तो अहले किताब ही के चंद लोग ईमान ले आए, सहाबा बन गए। ऐसा ना हो कि कोई उन्हें इस नज़रिए से देखे कि तुम अहले किताब हो, तुम अहले किताब हो, और उनकी नेकियों से सरफ़ नज़र कर ले। लिहाजा परवरदिगार ने कहा कि देखो, लैसु सवा, सब बराबर नहीं है। जो उनमें नेक हैं उनकी नेकी की कदर करनी चाहिए, उनकी जो सही हैसियत है वो हैसियत उन्हें दी जाए, उनकी जो उम्दा खसलतें हैं उन खसलतों का एतराफ़ किया जाए। दुआ कीजिए कि परवरदिगारा हमने जो कुछ कहा और सुना उसे कबूल फरमा लो। ऐ रब्बे करीम, हमारी हालतों पर रहम फरमा। ऐ अल्लाह, माह रमज़ान की बरकतों से हमें बहरवर फरमा। ऐ रब्बे खदीर, हमारी बीमारियों को दूर कर दे, हमें सेहत अता फरमा। हमारी कमज़ोरियों को दूर कर दे, हमें ताकत अता फरमा। हमारी परेशानियों को दूर कर दे, हमें सुकून अता फरमा। ऐ रब्बे ज़ुलजलाल, हमारे लिए रिज़्क़े हलाल के दरवाज़े खोल दे, हराम लुक़मे से हमें बाल बाल बचा ले। ऐ रब्बे करीम, करोना के वायरस से दुनिया को नजात अता फरमा। ऐ रब्बे खबीर, हमारा खातिमा ईमान की हालत पे फरमा। ऐ परवरदिगार, महशर के दिन हम सबको प्यारे मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफ़ात नसीब फरमा, हुजूर के हौज़े कौसर के पानी से सैराब फरमा। ऐ रब्बे करीम, जन्नत को हमारा मकाम कर दे,
दोज़ख को हम पे हराम कर दे। व सल्लल्लाहु तआला अला खैर खल्क़िही सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिही व असहाबिही अजमाइन। अल फातिहा। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। इयाक नअबुदु व इयाक नस्तईन। गैरिल मग़दूबी अलैहिम व अद्दाल्लीन। إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما। اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم। سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين। لا إله إلا الله।